ये यहाँ से नीचे का भी दिखा रही हूँ मैं आपको। और यहाँ से मेरा होटल, ये यहाँ रेस्टोरेंट है। और यहाँ हम लोग वॉक ले रहे हैं। थंडरिंग भी देख लो, रेन भी, डिजलिंग स्टार्ट हो चुकी है। और मैसेज भी आया था 24 आवर्स में हो रहा lightning, thundering, drizzling. So this is the part of this beauty. नीचे का व्यू देखो, कुछ दिखेगा नहीं, सिर्फ लाइटनिंग दिखेगी। And it's sweet सा doggy. Thundering, lightning हो रही है, lightning. आ जाओ बेटा। Now we are going to our room for take a rest because it's really long journey. First floor is there, we prefer to go staircase because we had just dinner, so small walk तो बनती है ना। और ये मेरे पीछे आता है, पहुँच रहे। That's beautiful.